African grey parrot. These birds are known for their exceptional intelligence and ability to mimic human speech. आइए अफ्रीकी ग्रे तोते के बारे में जानते हैं। ये पक्षी अपनी अद्वितीय बुद्धि के लिए प्रसिद्ध हैं। इनकी योग्यता से वे मानवीय भाषा की अनुकरण कर सकते हैं। क्या आप जानते हैं? ये पक्षी अपनी याददाश्त के लिए भी जाने जाते हैं। अफ्रीकी ग्रे तोता एक अद्वितीय प्रजाति। अगली बार जब आप इसे देखें, उसकी अनोखी क्षमताओं को याद रखें। धन्यवाद।